हरे कृष्णा दोस्तों, आप सभी को प्रणाम नमस्ते। इस समय मेरे सामने श्री रामचरितमानस है और श्री रामचरितमानस के अयोध्या कांड में एक बड़ा सुंदर प्रसंग आता है, जब माँ जानकी, श्री रामचंद्र जी और लखन लाल जी वन के लिए निकल जाते हैं। तो उस समय बहुत सारे ऋषियों मुनियों के आश्रम में रुकते हैं। तो ऐसे ही इसी क्रम में बढ़ते हुए वाल्मीकि ऋषि जी, जिन्होंने रामायण की रचना की है, उनके आश्रम में भी रुकते हैं। श्री रामचंद्र जी उनसे पूछते हैं कि वाल्मीकि जी, हमें कोई स्थान बता दीजिए जहां हम अपना कुटी वगैरह बना के रह सकें। तो वाल्मीकि जी कहते हैं, बड़े संकोच बस कहते हैं कि प्रभु, मैं आपको क्या स्थान बताऊं, आप मुझे बताइए कि वो कौन सा स्थान है जहां आप नहीं हैं। तो बड़ा सुंदर तुलसीदास जी ने उसे दोहा के और चौपाई के माध्यम से बड़े सुंदर शब्दों में अंकित किया है, तो उसी को आज हम लोग पढ़ेंगे। पूछे हूँ मोही की रहो कहाँ, मैं पूछत सकूचाऊं, जहन हो हूँ तहाँ देहूं कही, तुम्हें देखावो ठाऊं। सुनि मुनि बचन प्रेम रस साने, सकुचि राम मन महु मुसुकाने, वाल्मीकि हंसि कहहि बहोरी, बानी मधुर अमी रस बोरी। सुनहु राम अब कहउ निकेता, जहां बसहु सिय लखन समेता, जिनके श्रवण समुद्र समाना, कथा तुम्हारी सुभग सरिनाना। भरहि निरंतर होहि न पूरे, तिनके हिय तुम कहु गृह रूरे, लोचन चातक जिन करि राखे, रहहि दरस जलधर अभिलाषे, निद रहि सरित सिंधु सर भारी, रूप बिंदु जल होहि सुखारी, तिनके हृदय सदन सुखदायक, बसहु बंधु सिय सह रघुनायक। जसु तुम्हार मानस बिमल, हंसिन जीहा जासु, मुक्ता हल गुन गन चुनई, राम बसौ ही अतास। कहते हैं कि आपके यश रूपी निर्मल सरोवर में जिसकी जीव हंसिनी सनी बनी हुई है, आपके गुण समूह मोतियों को चुंगती रहती है, हे राम जी आप उनके हृदय में बसिए। प्रभु प्रसाद सुचि सुभग सुबासा, सादर जा सुलहै नितनासा, तुम्हें निवेदित भोजन करही, प्रभु प्रसाद पट भूषण धरही, शीस नमहि सुर गुर द्विज देखी, प्रीति सहित करि विनय बिसेखी, कर नित करहि राम पद पूजा, राम भरोस हृदय नहीं दूजा। दोस्तों ये लाइन बड़े ध्यान से देखिए, ये बड़ी सुंदर लाइन है कि शीस नमहि सुर गुर द्विज देखी, प्रीति सहित कर विनय बिसेखी, करनित करहि राम पद पूजा, राम भरोस हृदय नहीं दूजा। जिनके मस्तक देवता, गुरु और ब्राह्मणों को देखकर बड़ी नम्रता के साथ झुक जाते हैं, प्रेम सहित झुक जाते हैं, जिनके हाथ नित्य श्री रामचंद्र जी के चरणों की पूजा करते हैं, और जिनके हृदय में श्री रामचंद्र जी अर्थात आप ही का भरोसा है, दूसरा नहीं, ऐसे लोगों के हृदय में आप विराजिए। चरण राम तीरथ चली जाहीं, राम बसहु तिन्हके मन माहीं, मंत्र राजु नित जपहि तुम्हारा, पूजहि तुम्हहि सहित परिवारा। तर्पण होम करहि विधि नाना, विप्र जेवाय देहि बहुदाना, तुम्हते अधिक गुरहि जिय जानी, सकल भाय सेवहि सनमानी, सब करी मांगहि एक फलु, राम चरण रति हो, तिनके मन मंदिर बसहुं, सिय रघुनंदन दो। काम कोह मद मान न मोहा, लोभ न क्षोभ न राग न द्रोहा, जिनके कपट दंभ नहि माया, तिनके हृदय बसहुं रघुराया। सबके प्रिय सबके हितकारी, दुख सुख सरिस प्रशंसा गारी, कहहि सत्य प्रिय बचन बिचारी, जागत सोवत शरण तुम्हारी। अर्थात जो प्रिय वचन कहते हैं और सबके हित कारक करने वाले हैं, और जिन्हें दुख और सुख और निंदा और प्रशंसा सब समान है, जो सत्य वचन बोलते हैं और जो सोते जागते आपके ही शरण में हैं, ऐसे लोगों के हृदय में आप विराजिए।
तुम्हें छाड़ी गति दूसरी नाही, राम बसौ तिन के मन माही, जननी सम जान ही पर नारी, धनु पराव विस ते विस भारी, जे हर सही पर संपति देखी, दुखित हो ही पर विपति बिशेखी, जिनही राम तुम प्राण पियारे, तिन के मन शुभ सदन तुम्हारे, स्वामी सखा पितु मातु गुर, जिनके सब तुम तात, मन मंदिर तिनके बसहूं, सीय सहित दो भ्रात, अवगुण तज सबके गुण गाही, विप्र धेनु हित संकट सहाई, नीति निपुण जिन कई जगली का, घर तुम्हार तिन कर मनुनी का, गुण तुम्हार समुझई निज दोसा, जही सब भांति तुम्हार भरोसा, राम भगत प्रिय लागहि जेहि, तेहि उर बसहु सहित बै देहि, जाति पाति धनु धर्म बढ़ाई, प्रिय परिवार सदन सुखदाई, सब तज तुम्हें रहई उर लाई, तेहि के हृदय रहहु रघुराई। जो जाति पाति धन धर्म बढ़ाई, प्यारा परिवार और सुख देने वाला घर, सबको छोड़कर जो केवल आपको ही हृदय में धारण किए रहता है, हे रघुनाथ जी आप उसके हृदय में बसिए। इसका मतलब ये नहीं है कि आप ये सब घर परिवार अपना छोड़कर भाग जाएं, रहें, लेकिन भरोसा आपको रघुनाथ जी का ही हो। सरगुन रकु अप बरगु समाना, जह तह देख धरे धनु बाना, करम बचन मन राउर चेरा, राम करहु तेहि के उर डेरा, जाहिन चाहिय कबहु कछु, तुम सन सहज स्नेह, बसहु निरंतर तासु मन, सो राउर निज गेहु। धन्यवाद दोस्तों, बहुत बहुत आपको शुभकामनाएं सुनने के लिए। भगवान श्री रामचंद्र जी आप पर ऐसी कृपा बनाए रहें। अंत में वाल्मीकि जी कहते हैं कि आप अत्रि जी ऋषि के आश्रम में जाइए। धन्यवाद।